दोस्तों, आप जब बीमार होते हैं तो उस बीमारी से बचने के लिए दवाइयाँ लेते हैं, लेकिन सोचिए क्या होगा अगर वही दवाइयाँ आपकी मौत का कारण बन जाएं। ऐसा ही कुछ मामला भारत में भी देखने को मिला है, जहां कफ सिरप यानी कि खांसी की दवा लेने से 20 से ज्यादा बच्चों की मौत हो गई है। भारत सरकार ने 3 कफ सिरपों को जहरीला और खतरनाक घोषित किया है, क्योंकि इन तीनों में DEG यानी कि डाई एथिलीन ग्लाइकोल की मात्रा बहुत अधिक पाई गई है। आपको बता दें कि डाई एथिलीन ग्लाइकोल एक जहरीला केमिकल होता है, जिसकी ज्यादा मात्रा से किडनी फेलियर और अन्य जानलेवा बीमारियां हो सकती हैं। इसलिए दवाइयां सिर्फ डॉक्टर की सलाह से और लेबल पढ़ने के बाद ही लेनी चाहिए। दोस्तों, ऐसे ही अपडेट्स के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।